ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਰੀਅਨਜ਼ ਰਿਪਬੋਲਜ ਦੇ ਸਪੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਪਰ ਸਾਰੇ মিডিਆ ਫਰੈਂਡਸ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਾ ਆਰੀਅਨਜ਼ ਰਿਪਬੋਲਜ ਉਸਨੇ ਆਪਣਾ ਬ੍ਰਾਂਡ ਐਮਬੈਸਡਰ ਆਮਰ ਹੁਸੈਨ ਲੋਨ ਨੂੰ ਪੁਆਇੰਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ 18 ਸਾਲ ਤੋਂ ਆਰੀਅਨਜ਼ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਨੇੜੇ ਵੀ ਇੱਕੜ ਕੈਂਪਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਲਗਭਗ 4000 ਤੋਂ 8 ਕਾਲਜ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ। ਔਰ 20 ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਰੈਂਡ ਅੰਬੈਸਡਰ ਬਣਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਆਮਿਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਫ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇਨਸਪੀਰੇਸ਼ਨਲ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਟਰਗਲ ਕੀਤਾ 8 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਆਮਿਰ ਦੇ ਆਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੱਤ ਵੱਢੇ ਗਏ ਸੀਗੇ ক্রিকেট ਖੇਡਣ ਦਾ ਮਨ ਸੀਗਾ ਪਰ ਇਲਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਆਰਾ ਵੇਚਿਆ ਘਰ ਵੇਚਿਆ ਪਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਜਾਇ ਦੇ ਕੇ ਮਾਰ ਦੋ ਇਹ ਬੱਚੇ ਤੇ ਇਲਾਜ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਖਰਚ ਕਰਤਾ ਇਹਦਾ ਬਸ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਬਚਣਾ ਬਟ ਆਮਿਰ ਜਿਹੜਾ ਕੁੰਡਾ ਜਨੂਨ ক্রিকেট ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਸੀਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਘਰਾਂ 'ਚ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਕੁਛ ਕੁਛ ਚੱਲਦਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਅਮਰ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਟੀਵੀ ਦੇਖਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਣਾ ਕੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਦੇਣਾ ਟੀਵੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਜਾਂ ਕੁੰਡਾ ਲਾ ਲੈਣਾ ਅਮਰ ਨੇ ਸਚਿਨ ਨੂੰ ਆਵਦਾ ਇਨਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਮੰਨਿਆ ਔਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੋਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਚਾਬੀ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਥੋੜੀ ਉੱਥੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ক্রিকেট ਨੇ ਆਪਦੇ ਮੈਂਟਰ ਨੂੰ ਆਪਦੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਸਚਿਨ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ और पंद्रह साल की मशक्कत बाद आमिर एक विश्व का वह प्लेयर है जो पैर बॉलिंग कर लगा और एक सौ चाली करोड़ जनता का भगवान कह जाते हैं सचिन क्रिकेट का भगवान उस भगवान ने आमिर जी देखा कि आमिर स्पेसल जम्मू मिलन आए उन्होंने उन्होंने उन्हों इनवाइट किया और क्या सचिन जी ने कि आमिर आई एस पी एल फस्ट बाल खेल तू खेलेगा मेरी टी शर्ट तू पाएगा मैं तेरी टी शर्ट पावगा और ये सचिन सपना सी सच होया ਸਚਿੰਜਨ ਜਿਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਆਈਐਸਪੀਐਚ ਪਰ ਆਈਐਸਪੀ ਦੀ ਫਰਸਟ ਬਾਲ ਸਚਿੰਜਨ ਜਿਨੇ ਆਮਿਰ ਤੁਮ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇੱਕ ਐਨਆਈ ਨੇ ਆਮਿਰ ਜੀ ਬਾਰੇ ਹਰ ਕ੍ਰਿਕਟਰ ਨੇ ਟਵੀਟ ਕੀਤਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਈਫ ਬਹੁਤ ਇਨਸਪੀਰੇਸ਼ਨਲ ਹੈ ਗੌਤਮ ਅਡਾਨੀ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਨਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਅਵਾਰਡ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਸਪੋਰਟ ਵੀ ਕੀਤੀ ਅਹੰਦਾਵਾ ਬੁਲਾ ਕੇ ਗੌਤਮ ਅਡਾਨੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਨਰ ਕੀਤਾ ਪਰ ਆਰਯਨ ਸੁਖਜੜਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਜੁਆਇੰਟ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ 5-6 ਸੈਕਟਰ ਦਾ ਦੌਰਾ ਅੱਜ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕੱਲ ਤੋਂ ਸੋਸੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਰਜ ਪੰਜਾਬ ਅਸੀਂ ਬਟਿੰਡਾ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆਂ ਔਰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਪੰਜ-ਛੇ ਸਟੇਟਾਂ ਜਾ ਕੇ ਐਦਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਗਰੀਬ ਤੇ ਡਿਸਰਵਿੰਗ ਬੱਚੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ ਚੱਕ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਰਟਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਕੁਝ ਵੀਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਸ਼ਲ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਅਸੀਂ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਆਂ ਅਮਰ ਤੇ ਆਰਿਅਨਸ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਲਈ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣ ਲਈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜਿਆਦਾ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਰਿਕਵੈਸਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਮਰ ਜੈਨ ਲੁੰਜ ਅ पहले uh, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया सतस्ते आपका बहुत बहुत शुक्रिया और uh, थैंक यू आरनस, ग्रुप ऑफ और वहाँ देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि हमारे पूरे भारत देश के बॉयज एंड गर्ल्स वहाँ एजुकेशन हासिल कर रहे हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि स्कॉलरशिप तो लेकर आए हैं सर और बल्कि मैं बहुत खुश हुआ तो यहाँ आकर भी मुझे बहुत अच्छा लगा और आपसे भी मुझे बहुत अच्छा लगा और थी क्या क्या मैसेज देना बस यही कहना चाहता हूँ मैं सभी को जितने भी हैं कि तो हम छोटे छोटे बातों पर डिस्ट्रॉय करते हैं अपने आप को आप मेरी तरफ देखिए मेरे, मेरे पास दोनों हाथ नहीं दोनों हाथ नहीं है लेकिन आठ साल की उम्र में एक्सीडेंट हुआ फिर भी हमने हार नहीं माने अपनी तो खाब था कि मैं क्रिकेटर बनूं और मैं वो किस तरीके से मैंने यूज़ किया जो तो कि हाथ नहीं हाथ नहीं थे लेकिन पैरों के साथ मैं बोलिंग करता हूँ और नैक और शोटर के दौरान पता पकड़ता हूँ लेकिन तेज़ गेंदों को मैं सामना करता हूँ मुझे कोई मुश्किल नहीं आ जाती है खेलने में मैंने हर जगह खेला चाहे बांग्लादेश चाहे यू ए चाहे श्रीलंका चाहे नेपाल मैंने खेला है तो मुझे कोई मुश्किल नहीं आ जाती है आज लेकिन मैंने अपने आप को मजबूत किया और जितने भी हमारे सुनने वाले हैं हमारी यूथ है बस ये कहना चाहता हूँ कि आने वाला दिन होता है इंसान के नया दिन होता है और हमेशा कोशिश करते रहो और तो जिंदगी में कभी हार नहीं मानी चाहिए नहीं। कोई भी खाना सर हमारा तो खाब है मैं खासकर मेरा जो अपना सपना था कि मैं क्रिकेटर बनू अब उस समय आया है कि मैं जितने भी बाकी हमारे यूथ के बच्चे हैं हमारे गांव के बच्चे हैं चाहे कहीं भी तो हम उनको सिखाएंगे वो तो मैं खुद अपनी अपनी आमिर एकेडमी बना रहा हूँ जिसमें कि बहुत सारे बच्चे आएंगे खेलेंगे और इसके साथ साथ जिनके पास फीस नहीं होगा जिनके जिनके पास फीस नहीं होगा तो हमारे अंशु अटारी सर उनमें हेल्प करेंगे उन बच्चों को उनको एजुकेशन मौका मिलेगा अपने सपनों को पूरा करेंगे और जिसके लिए हमारे आर्मी ग्रुप ऑफ कॉलेज चेयरमैन साहब अंशु अटारे सर बहुत हेल्प करेंगे तो मेरा ये ख्वाब था कि मैं क्रिकेटर बनूँ अब उससे मैं आया कि अपने बच्चों को सिखाऊँ वहाँ के बच्चों को सिखाऊँ ताकि इन बच्चों को अपने अपने देश के लिए रिप्रजेंट करें हर किसी को मौका मिलना चाहिए क्योंकि मेरा जब मैं था तो जहाँ जहाँ भी गया वहाँ मुझे एक कहा गया आपके पास हाथ नहीं आप नहीं कर सकते लेकिन मेरा माइंड और मैंने हमेशा अपने माइंड को फ्रेश रखा किसी की बातों की तरफ मैंने ध्यान नहीं दिया सिर्फ अपने आप को देखा और क्रिकेट में कामयाब नहीं है सर तो आप हैंडीकैप बच्चों के लिए काम करोगे नॉर्मल बच्चों के लिए करोगे पता कि जो हैंडीकैप है वो गरीब है तो वो उसको तो पहले ही लाचार है उसके लिए जरूरत जरूर मेरे लिए दोनों दोनों है क्योंकि मैंने नॉर्मल के साथ खेला पहले क्रिकेट और उसके बाद प्यारा क्रिकेट में आया लेकिन कैसे आया बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ा लेकिन दोनों के साथ में काम करूंगा ज्यादा तो ज्यादा उनके जो हमारे आ, स्पेशल एबल बच्चे हैं उनके साथ तो है ही ऑलरेडी लेकिन अब नॉर्मली के जो नॉर्मली है देखिए मैंने क्रिकेट किसी का मुझे कोई कोच नहीं रहा है लेकिन अगर हमें कोच है वो एक है वो सचिन सर है और इसके अलावा वही नहीं है क्योंकि जब भी मैं किसी के पास जाता था तो वो यही कह रहा था कि बस हाथ में आप नहीं खेल सकते अगर आप मेरी गेंदबाजी को देखेंगे आप खुद देखेंगे आप खुद बोलेंगे नहीं क्योंकि सचिन सर ने भी ट्वीट किया कि जब मैं आई एस पी एल में बोलिंग मैंने की तो सचिन सर ने भी कहा कि आप प्रॉपर लेग स्पिनर हैं तो गॉड ऑफ द क्रिकेट उसका कहना है तो बस मेरी हमेशा ये पूछ रही तो है और इंशाल्लाह आगे भी पूछ रहेंगे क्योंकि हमारे बच्चों को और और भी मौका मिले आई एस पी एल में या आई पी एल में उनके लिए मैं इंशाल्लाह काम करूँ सचिन तेंदुलकर ने आपकी आप मदद कैसे करने का वादा किया कैसे मदद बहुत सारे हैं सर तो इसको मैं सिक्योरिटी रखना चाहता हूँ क्योंकि हमारे एकेडमी को लेकर शायद तो हमारे बहुत तो मडाजी सर और उसके साथ साथ बहुत सारे हैं जो हमें इसको सपोर्ट कर रहे हैं ऐसा नहीं है बहुत मैं उनको सिक्योरिटी थैंक यू कहना चाहता उन्होंने बोला कि आप अकेडमी खोलो आपके साथ सर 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 वो हमेशा सर, हमेशा मेरे साथ ऐसा नहीं नहीं है कि एक में मैच खेला इसका ये फोन भी मत छोड़ना और जो कुछ भी आपको चाहिए हम प्रोवाइड करेंगे जो भी आप कहेंगे तो हम देंगे तो इन्होंने कहा कि गौतम अडानी आपका करना चाहते हैं कैसी मत की नाम नाम दिया जाए

और इंशाल्लाह जो भी मैं इंशाल्लाह बच्चों के लिए कराऊं तो ये अगड़ में कहाँ होगी ये हमारे बुनों कश्ती में होगी और दूसरे हम इंशाल्लाह चंदीगढ़ में इसको इंशाल्लाह